हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ हैं पुरुषोत्तम पांडे जी। जी सर, बताइए क्या परेशानी थी आपको? मुझे एक्चुअली मेरा एक एक्सीडेंट होने के कारण मेरे हिप में एक तकलीफ़ चालू हो गई थी। मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई फ्रैक्चर वगैरह था। अब ये समझ में नहीं आ रहा था कि तकलीफ़ क्या है। और जो हुआ था वो भी ऐसा था कि मोटरसाइकिल में एक मेरा बायां वाला पैर एक गड्ढे में घुसने के कारण पूरा मोटरसाइकिल का वज़न और मेरा वज़न मेरी बाईं हिप पर आ गया था, जो कि एक उसका बेसिक कारण था। ठीक है, कब हुआ था ये एक्सीडेंट और परेशानी कब से थी आपको? ये मुझे सन 2009 से परेशानी थी ओके। और इसका तत्काल में कोई इलाज नहीं कर पाया, ये सोच के कि मैं कुछ मालिश वालिश करके या कुछ एक्सरसाइजेस करके इसको ठीक कर लूँगा। ठीक है, फिर उसमें क्या क्या परेशानी आपको आती थी? बेसिक परेशानी तो ये आती थी कि मुझे चलने में दिक्कत हो रही थी, मेरे मूवमेंट्स कुछ रिस्ट्रिक्ट हो गए थे। ठीक है। और सिर्फ इतना ही नहीं, तो धीरे धीरे मेरे मूवमेंट्स एकदम कम होते गए टू द एक्सटेंट कि मैं सिर्फ उतनी ही हिलडुल कर पाता था जितनी कि घर में हो सकती है। ओके, अब जैसे यहाँ पर ट्रीटमेंट हुआ है आपका, अब कैसा है, क्या बोलते हैं, रिजल्ट कैसा मिला आपको? मैं ये कहूँगा कि यहाँ जो ट्रीटमेंट मिला उससे मेरी इंटरनल जो मस्कुलर पोजीशन है वो तो ओरिजिनल पे तो आ गई है, परंतु फिर भी थोड़ी सी एक्सरसाइजेस और थोड़ा समय की जो रिक्वायरमेंट लगती है मसल्स के लिए वही ज़रूरी है। ठीक है, अब आप जो एक्टिविटीज़ थी जो आप पहले नहीं कर पाते थे, सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना या चलना, वो बड़ा आसानी वो से कर सब सकता हूँ। सारी चीज़ें आसानी से हो गई। कब से आप कर रहे हैं ये सारी चीज़ें? मुझे यहाँ पे ट्रीटमेंट में करीब 1.5 महीना लगा और उसके बाद अभी और 15 दिन हो गए, मतलब दो महीने आप समझ सकते हैं। इसमें से करीब 1 महीना जो है वो ट्रीटमेंट में चला। 1 महीने से मैं कर रहा हूँ एक्सरसाइज। 1 महीने से सारी एक्टिविटीज़ आपकी चालू हैं। ठीक है, अब आपका चलने का देखते हैं, एक बार आइए बाहर चल के देखते हैं अपन, पहले से आपका चाल कैसी है। हाँ, स्लीपर्स पहन लीजिए आप। हाँ, स्लीपर्स ये वाली पहन लीजिए। बस आ जाइए। कैसा लगा ट्रीटमेंट आपको? यहाँ पर कुछ बोलना चाहते हैं ट्रीटमेंट के बारे में? ट्रीटमेंट मेरे को बहुत अच्छा लगा, सेटिस्फैक्ट्री लगा जी। और रिजल्ट ओरिएंटेड लगा। ओके। आपने जो बेसिक रीज़न उसका फाइंड आउट किया हम्म। कि हड्डी ऊपर की तरफ धंस के एक बोन को टच कर रही थी, हाँ। दैट वाज ए प्रॉपर एंड जेन्युइन रीज़न। ओके। तो आपके ट्रीटमेंट के दौरान आपने उसको नॉर्मल पे ला दिया है। अब लेट अस होप फॉर द इम्प्रूवमेंट्स फर्दर। ठीक है, आप संतुष्ट हैं ट्रीटमेंट से? बिल्कुल एकदम। थैंक यू।